نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال موسى لقومه ان الله يأمركم ان تذبحوا بقرة قالوا اتخذنا هزوا قال اعوذ بالله ان اكون من الجاهلين قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال انه يقول انها بقرة لا خالص ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون صدق الله العلي العظيم وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ اور وہ وقت یاد کرو جب فرمایا موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے اِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ مَنْ تَذْبَحُوا بَقَرًا کہ بے شک اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے کہ تم گائے ذبح کرو قالو انہوں نے کہا اتتخذنا ہزوا کیا آپ ہم سے مذاق کرتے ہیں قالا آپ نے فرمایا اعوذ باللہ میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں ان اکون من الجاہلین اس بات سے کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں قالو انہوں نے کہا ادع لنا ربک دعا کیجئے ہمارے لیے اپنے رب سے یبین لنا ما ہی بیان کرے ہمارے لیے کہ وہ کیسی ہو قالا آپ نے فرمایا انہ یقول بے شک رب فرماتا ہے انہا بکرۃ لا فارض ولا بکر کہ بے شک وہ ایسی گائے ہو کہ جو نہ عمر رسیدہ ہو اور نہ بالکل بن بیاہی بچیا عوان بین ذالک ان دونوں کے درمیان درمیانی عمر کی ہو فافعلوا ما تؤمرون بس کر ڈالو جس کا تمہیں حکم دیا جاتا ہے. اس لیے دو آیات کریمہ میں ایک خاص واقعے کی طرف اشارہ تھا جو حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں بنی اسرائیل والوں کی ایک بستی میں پیش آیا اور اس سے پہلے کی آیات کریمہ میں ان واقعات کا بیان تھا کہ جو واقعات حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں بنی اسرائیل والوں کے ساتھ پیش آئے اور یہاں سے دوبارہ انہی واقعات کا سلسلہ شروع کیا جا رہا ہے کہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں بنی اسرائیل والوں کے ساتھ پیش آئے. ان آیات کریمہ کے اندر یہ آیت نمبر 67 سے لے کر تو آیت نمبر 73 تک یہ جو آیات کریمہ ہے ان آیات کریمہ کے اندر ایک خاص واقعہ بیان کیا گیا ہے. واقعہ کا ابتدائی حصہ تو اگلے رکوع کی پہلی دو آیات میں ہے وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا یہاں سے لے کر وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. ابتدائی واقعہ کا خلاصہ یہ ہے کہ بنی اسرائیل کی دو بستیوں کے درمیان میں ایک آدمی کی لاش ملی. ہوا یہ کہ ایک بستی والوں نے کسی شخص کو کسی وجہ سے قتل کیا اور قتل کرنے کے بعد دوسری بستی والوں کے علاقے کے قریب جا کر پھینک دیا تاکہ ان کے اوپر الزام آئے. تو جب یہ واقعہ کھلا اور قاتل کی تلاش شروع ہوئی کہ قاتل کون ہے تو دونوں بستیوں والے ایک دوسرے کے اوپر الزام ڈال رہے تھے اور قاتل کا پتہ نہیں چل رہا تھا تو لوگوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے درخواست کی کہ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ ہمیں قاتل کا پتہ چل جائے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے درخواست کی, اللہ تعالیٰ سے دعا کی. اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک طریقہ بتایا گیا, فرمایا کہ ایک گائے ذبح کریں اور اس گائے کا گوشت جو ہے وہ اس مقتول کے جسم کے اوپر رکھیں, جسم کے ساتھ لگائیں, مقتول زندہ ہو جائے گا اور زندہ ہو کر اپنا قاتل بتا دے گا. تو یہ ایک حکم دیا گیا ان آیات کریمہ کے اندر. اسی واقعے کے پس منظر میں یہ آیات کریمہ مذکور ہیں. اچھا, ان میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک حکم ملا تھا, چاہیے تو یہ تھا کہ بنی اسرائیل والے اس حکم کی پر عمل کر لیتے اور حکم بھی براہ راست پیغمبر کی طرف سے مل رہا تھا, پیغمبر کی پر وہی آتی ہے اور پیغمبر کی پر اعتماد کرنا چاہیے. لیکن جیسا کہ پچھلی آیات کریمہ سے بھی پتہ چل رہا ہے کہ بنی اسرائیل والوں کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی صداقت کی پر باوجود آپ کے ہاتھ کی پر کئی معجزات دیکھنے کے بھی اس طرح کا اعتماد نہیں آ رہا تھا اور وہ بار بار بے اعتباری والی باتیں کرتے تھے.
यहाँ पर भी यही हुआ, बजाय इसके कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के इस हुक्म के पेश नजर गाय जबा कर देते और वो उनका मामला हल हो जाता, लेकिन उन्होंने इसके अंदर भी हुज्जतें निकालना शुरू कर दी। तो इन आयत करीमा के अंदर उनके इन्हीं हुज्जत बाजियों का जिक्र है और दरमियान दरमियान में असबाब भी हैं जिसके अंदर हमें भी समझाया गया है कि अल्लाह के अहकाम और अल्लाह के रसूल की तरफ से जो अहकाम आ रहे हैं उन अहकाम के अंदर अकल की बुनियाद की पर, फलसफे की बुनियाद पर हुज्जतबाजी नहीं करनी चाहिए, बल्कि उन अहकाम को ज्यों का त्यों कबूल कर लेना चाहिए, उनकी पर अमल करना चाहिए। चुनांचे जो आयत करीमा है इनके अंदर इब्तिदा के अंदर जो हुक्म मिला था उसका जिक्र है। फरमाया कि अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि तुम एक गाय ज़बह कर दो। बकरा का लफ्ज़ आया है, बकरा के माना लुगत के एतबार से गाय के भी आते हैं और इसके माना बैल के भी आते हैं, यानी दोनों की पर यह लफ्ज़ बोला जाता है। बाज हजरात ने तो तर्जमा बैल के साथ किया है लेकिन अक्सर और बेशतर हजरात ने तर्जमा गाय के साथ किया है। और कुरान मजीद की जो आयत करीमा है इन आयत करीमा के अंदर जो अंदाज है उस अंदाज से दोनों तरफ रहनुमाई मिलती है कि बैल भी मुराद हो सकता है और गाय भी मुराद हो सकती है। चुनांचे ये जो आयत करीमा है जिसके अंदर फरमाया कि वो गाय ऐसी हो कि फारिज ना बिग्र, कि ना वो फारिज हो ना बिग्र हो, इससे पता चलता है कि शायद गाय मुराद है। और आगे जो आयत आ रही है कि ला जलूल तुसीरुल अर्द वला तस्किल हर्स, उससे अंदाजा होता है कि शायद बैल मुराद है, लेकिन अक्सर और बेशतर चूंकि बकरा का इतलाक गाय पर होता है इसलिए यहाँ पर गाय का तर्जमा करना ज्यादा मुनासिब लगता है। और चूंकि इस सूरत के अंदर ये वाकया गाय का जिक्र हुआ है इसी मुनासिबत से पूरी सूरत का नाम भी सूरह अल बकरा है, क्योंकि अल बकरा का माना है गाय, इसके अंदर गाय का वाकया बयान हुआ है इसी वजह से पूरी सूरत का नाम सूरह बकरा है। तो फरमाया कि ये हुक्म दिया कि तुम एक गाय ज़बह कर दो। अच्छा, अल्लाह ताला को तो कुदरत हासिल थी, अल्लाह ताला बगैर किसी सबब के भी मक्तूल को जिंदा फरमा देते, लेकिन अल्लाह ताला को के अहकाम के अंदर हिकमतें होती हैं और अल्लाह ताला बंदों की इस्लाह और तरबियत भी फरमाते हैं। तो यहाँ पर एक तो एक अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत को एक सबब के जरिए से बयान फरमाया कि जिसके अंदर ये बताना मकसूद था कि अल्लाह ताला ऐसे असबाब के जरिए से भी नतीजे मुरतब कर सकते हैं कि जो असबाब इंसान की अकल में नहीं आते। चुनांचे गाय का गोश्त जो है ना वो मकतूल के जिस्म के साथ मारना और मकतूल का जिंदा हो जाना, अकलन इसके अंदर कोई रब्ता नहीं है, अकल के अंदर ये बात नहीं आती कि गाय का गोश्त का टुकड़ा ये किसी मकतूल पर मारा जाए और मकतूल जिंदा हो जाए, कैसे हो सकता है। लेकिन अल्लाह ताला ने दिखाया कि अल्लाह ताला की ये भी कुदरत हासिल है कि अल्लाह ताला ऐसे सबब से कि जिसका बज़ाहिर अकली एतबार से कोई इम्कान नहीं है लेकिन अल्लाह ताला उस पर भी कादिर है, जैसा कि हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी को अल्लाह ताला ने चट्टान से पहाड़ से निकाल दिया, अब पहाड़ से जीती जाती ऊँटनी का निकल आना अकल में नहीं आता लेकिन अल्लाह ताला की कुदरत है। अच्छा, दूसरा गाय के ज़िबा करने का हुक्म इसलिए दिया, किसी और जानवर के ज़िबा करने का हुक्म नहीं दिया, उसकी वजह यह थी कि बनी इसराइल वालों के अंदर बछड़ा परस्ती हो चुकी थी, यानी साबरी ने बछड़ा बनाया था और उन्होंने बछड़ा की पूजा पाठ की थी, पिछली आयात में ये बात गुजरी है, और इसकी वजह से उनके दिल दिमाग के अंदर ना गाय का तकद्दस बैठा हुआ था, बल्कि उससे पहले भी जब वो फिरौन की गुलामी के अंदर थे तो मिस्रियों के यहाँ गाय को एक मुकद्दस जानवर समझा जाता था और उसकी पूजा पाठ भी बात करते थे और बाद उसको जाना बहुत ही एक पाकीजा जानवर समझते थे और उसकी डंडोल बजा लाते थे, जैसे हिंदुओं के अंदर है कि गाय को अब तक वो पूजते हैं या गाय को एक मुकद्दस चीज ख्याल करते हैं और उसको छेड़छाड़ नहीं करते और उसको ज़िबह करने के ऊपर वो जो है ना वो वावेला करते हैं और मुसलमानों के खिलाफ उठ खड़े होते हैं। तो अल्लाह ताला ने उनकी ये इस्लाह मकसूद थी ताकि उनके जहन के अंदर ये जो गाय का तकद्दस है ये अपने हाथ से गाय को ज़िबह करेंगे तो इनको पता चलेगा कि ये गाय पूजने के काबिल नहीं है और ये गाय इस तरह का जानवर नहीं है कि जिसको ना ज़िबह किया जा सके और ना इससे छेड़छाड़ की जा सके, बल्कि ये भी आम जानवरों की तरह के जानवर है। कालू का तत्ता फिर ना हुज़बा, जब ये हुक्म उन्हें मिला तो वो कहने लगे मूसा अलैहिस्सलाम से कि क्या आप हमारे से मजाक कर रहे हैं, यानी उनके जहन के अंदर वह ख्याल के अंदर भी ये बात नहीं आ सकती थी कि अल्लाह के पैगम्बर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम गाय जैसे मुकद्दस जानवर को ज़िबह करने का हुक्म दें, कैसे हो सकता है।
तो इसलिए उन्होंने सोचा कि शायद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोई अज़राह तफन्नुन हमसे मजाक कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि क्या आप हमसे मजाक कर रहे हैं? तो कहा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आऊज़ु बिल्लाह, मैं अल्लाह की पनाह चाहता हूँ। इससे मालूम होता है कि अहकाम खुदाबंदी से ठठा करना और मजाक करना ये ना पैगंबरों का काम है और ना ही शरीफ लोगों का काम है। अल्लाह ताला के जो फरमाबरदार बंदे हैं वो अल्लाह ताला के अहकाम को अहमियत के साथ सुनते हैं और अहमियत के साथ अमल करते हैं, अल्लाह ताला के अहकाम के साथ मजाक नहीं करते। अल्लाह ताला के अहकाम को या अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियों का मजाक का निशाना बनाना ये कभी दुरुस्त नहीं है और इसका अंजाम बहुत खतरनाक होता है। आजकल बहुत सारे जो मजाक करने वाले लोग हैं वो मसाओं का शरी शायर का भी मजाक उड़ाते हैं, जैसे दाढ़ी का मजाक उड़ा देना, अजान का मजाक उड़ाना, नमाज का मजाक उड़ाना, कुर्बानी का मजाक उड़ाना, तो ये अच्छी बात नहीं है। बस तो ऐसे वो बेबाक होते हैं को इस तरह की चीजों की पर लतीफे भी बना देते हैं, जैसे फरिश्तों की पर कोई लतीफा बना दिया, जन्नत और जहन्नम की पर कोई लतीफा बना दिया और फिर वो बयान करके उसकी पर हंसते रहना वगैरह वगैरह, तो ये बहुत ही खतरनाक काम है क्योंकि अल्लाह ताला के अहकाम की बेवकत ही है। अल्लाह ताला के अहकाम की वकत होनी चाहिए और अल्लाह ताला की जो अहकाम है उनको अहमियत के साथ सुनना और बयान करना चाहिए। तो अल्लाह के पैगंबर ने फरमाया कि आऊज़ु बिल्लाह, मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ, अनकून मिनल जाहिलीन, कि मैं जाहिलों में से हो जाऊँ। यानी ये तो जहालत वाली बात है, नीरी जहालत है कि अल्लाह ताला के अहकाम का कोई मजाक उड़ाए। पर मैं कि ये मैं कैसे कर सकता हूँ कि अल्लाह के अहकाम पहुंचाने वाला और अल्लाह के अहकाम का मजाक उड़ाने वाला ये बराबर कैसे हो सकते हैं, तो मैं जाहिलों में से हो जाऊँ। अच्छा, जहालत के एक मतलब तो है इल्म ना होना, किसी चीज का इल्म ना होना, इसको भी जहालत कहते हैं। और एक जहालत का मतलब यह है कि इल्म है लेकिन उस चीज के साथ जिस तरह का अदब एहतराम करना चाहिए बंदा उस तरह का अदब एहतराम नहीं कर रहा, तो उसको भी जाहिल ही कहते हैं अगरचे उसे इल्म है। इसकी मिसाल ऐसी है कि जैसे कोई आदमी अपने बाप से बदतमीजी करे तो कोई दूसरा समझाने वाला उसे कहेगा कि शर्म करो तुम्हारा बाप है, तो बाप उसे भी पता है कि मेरा बाप है, ला इल्म तो नहीं है, इल्म तो है उसे कि मेरा बाप है, लेकिन वो जो सलूक कर रहा है या जो उसके साथ तर्ज अमल उसने इख्तियार किया हुआ है तो वो तर्ज अमल बताता है कि ये इसको बाप के दर्जे में इसने रखा हुआ नहीं है। इसलिए बाद किसी चीज का नफ्स इल्म होता है लेकिन उस चीज की वो अहमियत या उसका वो अदब और एहतराम नहीं होता, उसके नतीजे के अंदर उसको भी कहा जाता है कि ये भी जाहिली है। तो ये जहालत जो है ना उस लाइल्मी वाली जहालत से ज्यादा बड़े दर्जे की जहालत है, इसको गफलत कह लें, बेवकूफी कह लें और इसको जो है ना वो तगाफुल आरफाना कह लें, ये इस तरह की जहालत है। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आऊज़ु बिल्लाह, मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ, नकून मिनल जाहिलीन, कि मैं जाहिलों में से हो जाऊं। यानी कैसे हो सकता है कि अल्लाह के पैगंबर अल्लाह के हुक्म का मजाक उड़ाएं, ये कैसे हो सकता है, ये तो एक जहालत और नादानी वाली बात है और मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ। अच्छा, जब ये हुक्म मिल गया तो इसके ऊपर बनी इसराइल वालों ने कट हुज्जतियां शुरू कर दी। सबसे पहले तो कहने लगे कि उदरो लना रब्बा का ये बिल ना मांगी, आप अपने रब से दुआ कीजिए, अपने रब से पूछिए कि हमें बताया कि वो कैसी होनी चाहिए। हालांकि गाय अगर लफ्ज बोला गया है तो एक आम सा लफ्ज है और समझ आ जाना चाहिए कि जब किसी आदमी ने कहा कि गाय मैंने देखी है या मैंने गाय को पकड़ा है या मैंने गाय खरीदी है तो सुनने वाले के जहन के अंदर एक आम सी सादा सी बात है, मफहूम आ ही जाता है। अब उसके अंदर कट हुज्जती करने लग जाना, हुक्म की पर अमल करने के बजाय जाना उसके अंदर कीड़े निकालना शुरू कर देना और वजाहतें तलब करना शुरू कर देना, ये अल्लाह के हुक्म की बेवकती है और अपने आप को खाम खा पाबंदियों के अंदर जकड़ना है। इसलिए उन्होंने ये कट हुज्जती शुरू कर दी। इसकी मिसाल ऐसी है और ये कट हुज्जतियां वो आदमी करते हैं ना कि जिसको अमल करना मकसूद ना हो, वरना जो अमल करने वाला होता है वो तो एक सिंपल सी बात उसे समझ में आ गई है, उसने अमल करना है। नमाज पढ़ने का हुक्म मिल गया, अच्छा ठीक है नमाज किसको कहते हैं पता है, नमाज पढ़नी है। रोजा रखने का हुक्म मिल गया है, रोजा किसे कहते हैं वो एक सिंपल सी बात है पता है, तो उसकी पर अमल करना है। लेकिन जिसने अमल ना करना हो तो वो फिर इस तरह की हुज्जतबाजियां शुरू कर देता है जिससे कहने वाला भी समझ जाता है कि इसको अमल नहीं करना। इसकी मिसाल ऐसी है कि जैसे आप किसी से कहें पानी ले आओ, सादा सी बात है लेकिन वो इसमें पूछना शुरू कर दीजिए, अच्छा जी बोरिंग का पानी लाऊं या सप्लाई का पानी लाऊं, अच्छा ये भी बता दिया, अच्छा फिर पानी ठंडा लाऊं या गर्म लाऊं ये भी बता दिया, अच्छा पानी जो है ना वो गिलास में लाऊं या छन्ने में लाऊं, अच्छा गिलास स्टील वाला हो या शीशे वाला हो, अच्छा गिलास आधा भर के लाऊं या पूरा भर के लाऊं,
तो अगला आदमी कहेगा तू रहने दे, ये तो कठोरती वाली बात है, अमल ना करने वाली बात है। तो इस तरह की कठोरतियां उन्होंने शुरू कर दी। ये कहने लगे कि आप बताइए कि गाय कैसे होनी चाहिए। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि रब फरमाता है कि वो गाय ऐसी हो कि ना फारिज हो और ना बिक्र हो। फारिज कहते हैं उम्र रसीदा गाय को, ऐसी गाय ऐसा जानवर कि जो अपनी उम्र काट कर इस स्टेज पर पहुंच गया हो कि अब वो बच्चा जनने के काबिल नहीं रहा, ऐसी गाय को या ऐसे मादा जानवर को फारिज कहते हैं। और बिक्र कहते हैं ऐसी मादा, ऐसे मादा जानवर को या ऐसी मादा गाय को कि जिसके साथ अभी तक नर ने मिलाप ना किया हो और वो अभी तक उसने बच्चा ना जना हो। तो फरमाया कि वो ऐसी गाय हो कि ना तो वो फारिज हो, नहीं ना तो वो उम्र रसीदा हो और ना वो बिन ब्याई हो, अवान बेन अजारे, इन दोनों के दरमियान में दरमियानी उम्र की हो। अवान कहते हैं औसत उम्र, अधेड़ उम्र, कि जो बिल्कुल बच्चिया भी ना हो और बहुत बूढ़ी भी ना हो, दरमियानी उम्र की हो। फलूमा तो मलूम, तो फरमाया कि अब कर डालो जो तुम्हें हुक्म दिया जा रहा है, यानी इसके अंदर भी तुम भी कर दी गई कि बस करो जल्दी से, मजीद कठोरतियां ना करो। फलू कर डालो मातो मलून जो तुम्हें हुक्म दिया गया है। लेकिन ये बनी इसराइल वाले काम बाज आने वाले थे, आगे फिर मजीद कठोरतियां की हैं, अगली आयत करीमा के अंदर उनका भी जिक्र इंशाल्लाह आएगा। फरमाया कि वेस्काल मूसा अली कौमी, और जब फरमाया मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से इन्नल्लाह यामुरुकुम, बेशक अल्लाह ताला हुक्म देता है तुम्हें, अंतज़बहु बकरा, कि तुम ज़िबा करो एक गाय। कालू कहने लगे अतत्तखिज़ुना हुज़वा, क्या आप हमसे मजाक करते हैं। काला आपने फरमाया आऊज़ु बिल्लाह, मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ, अनकून मिनल जाहिलीन, कि मैं हो जाऊं जाहिलों में से। कालू अन्ना रब्बक युबय्यिन लना मा हिय, कहने लगे कि आप पुकारिए हमारे लिए अपने रब को कि बयान करें हमसे कि वो कैसी गाय हो। काला आपने फरमाया इन्नहु यकूल, बेशक रब फरमाता है इन्ना बकरत, ऐसी गाय हो, ला फारिज, इन्ना तो वो बूढ़ी उम्र रसीदा हो, ला बिक्र, और ना बिन ब्याही बछिया हो, अवान बेन साले, इन दोनों के दरमियान दरमियानी उम्र की हो। फअलू मा तुमरून, बस कर डालो जो तुम्हें हुक्म दिया गया है। अल्हम्दुलिल्लाह।